अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माई चैनल एवरीवन। टुडे मैं आज एक चेक कर रहा हूँ मित्सुबिशी की जीप है 3.8 V6। ओके, इसको मैंने होटल मैक्सी से CV लगाया हुआ है। ओके, होटल मैक्सी से CV डिवाइस कनेक्ट है। ये लाइट ड्यूटी में आता है मित्सुबिशी। ओके, जीप में मसला ये है कि कस्टमर ने हेड चेंज किया है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। ठीक है, सेल्फ लगा रहे हैं, तो अभी देखते हैं, इसमें रीड कोड करते हैं, रीड कोड क्या मिलते हैं। अच्छा, इसमें रीड कोड जो है ना, ये दिखा रहा है क्रैंक एंगल सेंसर। ओके, क्रैंक सेंसर का कोड दे रहे हैं। ये इसका क्रैंक सेंसर इन्होंने चेंज किया था। अच्छा, इसका अभी ऑटोमेटिक गाड़ी है जी, मित्सुबिशी 2008 मॉडल है। क्रैंक सेंसर अभी हम चेंज करेंगे। होटल मैक्सी से CV बड़ा अच्छा टूल है जी। जैसे ही इसमें मैंने विन डाला, अच्छा, ये मित्सुबिशी की ट्रक, ये जो लाइट ड्यूटी है, इनकी कोडिंग प्रोग्रामिंग भी करता है। सही है, अभी आप देखें चेसिस नंबर विन मतलब इंफॉर्मेशन, और ये राइट भी करेगा जब हम ECU चेंज करते हैं। होटल के टूलों में ये अच्छा सिस्टम है जी। अच्छा, ये कोड क्लियर करते हैं। ओके, अभी हम करेंगे इसको स्टार्ट। नहीं होता है। अच्छा, इसके हम अभी बैक जाते हैं और सिस्टम देखते हैं। एयर कंडीशन है, ऑटो क्रूज़ है, देखते हैं इसमें मोबाइलाइज़र है कि नहीं। किसी भी गाड़ी में मसला हो, लाइट ड्यूटी या हैवी ड्यूटी, कोई भी डीजल ट्रक में, आप हमसे रब्ता करें। ये देखें, इसने इमोबिलाइज़र सिस्टम भी रीड कर लिए। ओके जी, नो फॉल्ट कोड डिटेक्ट है, इमोबिलाइज़र सिस्टम ओके। हरीज कोड है, लाइव डेटा है। लाइव डेटा में देखते हैं इमोबिलाइज़र में क्या क्या दिखाता है। ओके, एक चाबी इसके अंदर ऐड है। अभी हम वापस जाएंगे। एयर कंडीशन का यूज़र, रीड कोड करते हैं जी। नो फॉल्ट कोड है। ओके, दबाएंगे हम। अभी हम बैक जाते हैं। किसी भी भाई को कोई भी डायग्नोस्टिक टूल चाहिए, हमसे रब्ता करें। لا لا وير موجود ركب صوت جاي تك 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 صوت جاي برابر मुश्किल। ठीक है फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।